नमस्कार, मैं सीमा न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें यूट्यूब के माध्यम से आपके मोबाइल पर। बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइन। अजमेर संभाग के सबसे बड़े अस्पताल कमला नेहरू टीबी वार्ड के हालात खराब, पीने तक के लिए पानी नहीं और वॉशरूम में पानी तक की भी व्यवस्था नहीं। अजमेर जेएलएन अस्पताल के कमला नेहरू अस्पताल के हालात खराब, मरीज परेशान। जहां मरीज इलाज कराने आता है वहां मरीज बीमार पड़ जाता है। प्रशासन कोई ध्यान नहीं दे रहा। समस्याएं पानी को देखे तो पीने के लिए, नहाने धोने के लिए भी उपलब्ध नहीं है। मरीजों के परिजनों को भी पानी भी होटलों से खरीद कर लाना पड़ता है। दूसरी समस्या, शौचालयों के हालात इतने खराब है कि ऐसी भीषण गर्मी में सोच के जाने वाले मरीजों को बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। अस्पताल प्रशासन कोई ध्यान नहीं दे रहा। यहाँ तक कि महिलाएं और पुरुषों के शौचालयों के दरवाजे भी नहीं है। जाए तो कहाँ जाए। फिर ले जाना आपके वार्ड में आ जाइए। जो हमने आपको बोला था तुम आदमी को हटा दिए। किशनगढ़ से हूँ सर। यहाँ पे ये समस्या है, जिले का सबसे बड़ा अस्पताल है ये। एक टीबी का एक अस्पताल है। यहाँ से 200 किलोमीटर के आसपास में कोई भी एक टीबी का हॉस्पिटल नहीं है। लेकिन यह इस हॉस्पिटल की एक व्यवस्था देखे ना तो इतनी खराब है, उसकी कोई हद नहीं है। यहाँ पे सबसे बड़ी परेशानी तो है जल की। जो अभी इतनी खतरनाक गर्मी पड़ रही है उसके बावजूद भी यहाँ पे एक जल की व्यवस्था नहीं है। जल लेने के लिए हॉस्पिटल से बाहर जाना पड़ता है। दूसरी बात शौचालय की हालत देखे तो आदमी यहाँ पे तैयार होने के लिए आता है, बीमार होने के लिए नहीं आता है। और अभी आपको मैंने शौचालय की अभी आपको मैंने जानकारी दी, आपने फ़ोटो भी लिए। ऐसी है, इनमें शौचालय में गेट नहीं है। महिला अगर कहाँ पे टॉयलेट करने जाए तो इन पे यहाँ पे गेट नहीं है इनके, ये ऐसी स्थिति है। और रही बात यहाँ की, ये पे बहुत खतरनाक है। दूसरी बात, व्हील चेयर नहीं है यहाँ पे। कोई आदमी ऑक्सीजन के ऊपर है तो उसे व्हील चेयर पे लेके जाएं तो कैसे लेके जाएं? व्हील चेयर को ऊंची करके ले जाएं या गोद में लेके जाएं? एक आदमी ऑक्सीजन को खींचेगा, एक आदमी उस व्हील चेयर को चलाएगा, एक आदमी थैली को पकड़ेगा। किस को पकड़ेगा? और अगर हम जाके बोलते हैं किसी को तो वो तो ऐसे बोलते हैं, इंचार्ज तक ने ऐसी बात बोल दिया कि ये हमारे अंडर में नहीं आता है। तो फिर किसके अंडर में आता है? नाम बताऊँ मुझे, मैं बोलता हूँ उसके लिए। भाई मैं करूँगा कार्रवाई। भाई तुम्हारा कोई है, नाम पूछते हैं तो नाम नहीं बताते हैं। क्यों नहीं बताते नाम? इनको डर है इसलिए। भाई आपको दूसरी बात, एक सफाई व्यवस्था थोड़ा सा अगर ये ध्यान देना तो सफाई व्यवस्था भी बहुत ज़्यादा ख़राब है। कल भी एक आए थे, मैंने उनको बोला था, वो आके गए थे। लेकिन आज थोड़ी व्यवस्था थोड़ी सुधरी है। लेकिन वो पानी नहीं होने के कारण आज वो सफाई रुक गई। आपके वार्डों में हालत किस प्रकार की है यहाँ पर? सर वार्डों में हालत तो बहुत ख़राब है। इतने ख़राब है कि उसकी हद नहीं है। किसी पेशेंट की बोतल लगी हुई है, उसकी बोतल उतारने के लिए कोई जाके बोलता है तो उसके 2 घंटे बाद में वो बोतल उतारने के लिए आते हैं। ये स्थिति है कि जिले के अस्पताल है ये। और ये मरीजों के लिए बेड की व्यवस्था है? मजदूर यहाँ पे बेड की व्यवस्था है ही नहीं सर। रही बात रूम के बाहर है। दूसरी बात, उस गिद्दे नहीं है उनके रहने के लिए। उनके गिद्दे नहीं है, गिद्दे तक नहीं है उनके पास। बेडशीटें भी नहीं है, बेडशीटें नहीं है, गिद्दे नहीं है, सफाई व्यवस्था नहीं है, पानी की व्यवस्था नहीं है। आदमी पंखे भी सर 4 लगे हुए हैं और 30 पेशेंट है। सबसे पहले यहाँ पे भर्ती होने के लिए पेशेंट आता है ना, उसको 1300 रुपये का पंखा लेके आना पड़ता है। झक मरा के लेके आना पड़ता है। कोई आदमी पता नहीं कहाँ से आता है तो उसे लेके आना पड़ता है। जैसे कोई नज़दीक। सर मैं किशनगढ़ से आया हूँ। कौन पेशेंट आपके? मेरा ICU में है सर। क्या समस्या है? सर उनके फेफड़ों में पानी चला गया था। कितने दिन हो गए यहाँ पर? सर हमको यहाँ पे हो गए 12 दिन। तो यहाँ पर कोई व्यवस्था नहीं आपको ठहरने? सर व्यवस्था तो सर हमने बहुत बार कहा। अब आज इतने धाप गए कि हमें आज मीडिया बुलानी पड़ी। क्योंकि आज हमने एक्सरे के लिए गए थे, हमने बोला भाई हमें व्हील चेयर वो कराओ, लेकिन उन्होंने साफ मना कर दिया। प्रशासन को क्या कहना चाहते हो? प्रशासन को हम ये कहना चाहते हैं कि एक बार आप हॉस्पिटल में आए, इनकी व्यवस्था देखिए, और कुछ नहीं कहना चाहता मैं। मेरा निवेदन यही है कि यहाँ के सारे ग्रामीण इलाकों के आदमी आते हैं तो उन ग्रामीणों की वो समझो। हम शहर वाले तो बोलना जानते हैं, लेकिन ग्रामीण को ये धमका के बिठा देते हैं। और हम वो धमकाने से या डरने से हम डरने वाले नहीं है। प्रशासन से मेरा एक ही निवेदन है कि एक बार हॉस्पिटल में आए। अधिकारी लोग क्या सो रहे हैं क्या? इतना बड़ा अस्पताल है, 200 किलोमीटर के अंदर अस्पताल नहीं है।
ठेठ नागौर, इधर भीलवाड़ा, इधर टोक, इधर किशनगढ़, इधर परबतसर के आगे तक के पेशेंट आते हैं यहाँ पे। उसके बावजूद प्रशासन यहाँ पे सो रहा है। आपका नाम? सर मेरा नाम अंकित शर्मा है, भाजपा मीडिया प्रभारी IT सेल। किशनगढ़ के पास सुसुरा गांव से आए ग्रामीणों ने सांसद भागीरथ चौधरी के साथ आकर जिला कलेक्टर को दिया ज्ञापन। ग्रामवासी जिन धर्मशालाओं में सार्वजनिक बेदखली किया गया जो आवश्यक है, वीर तेजा विकास समिति, एकता मंदिर, बाबा रामदेव मंदिर, धर्मशाला में समाज, देवनारायण समाज, वीर तेजा जाट भंडारा समिति द्वारा जिला कलेक्टर को ज्ञापन दिया गया। देखिए, किशनगढ़ विधानसभा क्षेत्र में सुरसरा गांव है, वहाँ एक बहुत बड़ा तेजा जी का धाम है और भी सभी समाजों के वहाँ धर्मशालाएं हैं, वहाँ मंदिर हैं। क्योंकि जोधपुर में परशुराम जयंती और ईद से एक दिन पहले हुई पथराव हिंसा के विरोध में अजमेर भाजपा ने प्रदर्शन किया। कार्यकर्ताओं ने राज्यपाल के नाम कलेक्टर अंशदीप को ज्ञापन सौंपा। प्रदेश में हो रही सांप्रदायिक हिंसा के विरोध में बुधवार को भाजपा कार्यकर्ताओं ने राज्यपाल के नाम कलेक्टर अंशदीप को ज्ञापन सौंपा। कलेक्टर साहब को ज्ञापन देंगे कि आपने कहा था कि संविधान निर्माता माननीय डॉक्टर जोधपुर में जिस एक स्वतंत्रता जिसके माध्यम से हम ये अपनी बात पहुंचाना चाहते हैं। आज जो कल जोधपुर की घटना हुई, उससे पहले और भी प्रदेश में कई घटना हो चुकी, अलवर की हो या और भी हो, लेकिन जोधपुर की घटना कल ताज़ा है। जब भी ऐसा कोई सांस्कृतिक अपने सांप्रदायिक कोई काम होता है, संप्रदाय विशेष से जुड़ा हुआ होता है, उस वक्त तो ये सरकार आंखें बंद कर लेती है। और जब हिंदू धर्म के कोई भी कार्यक्रम होते हैं, उस वक्त सरकार नाना प्रकार की प्रताड़ित करने के लिए कई कार्यक्रम इस तरह चलाए जाते हैं, जैसा अभी आपने पिछले समय देखा होगा। विगत कुछ माह से राजस्थान सरकार एक सुनियोजित ढंग से तुष्टिकरण की नीति को बढ़ावा दे रही है और उसी के निमित्त आप देखें तो पिछले कई दिनों से, पिछले 2 महीनों से, चाहे अलवर की घटना हो, चाहे करौली की घटना हो, चाहे राजगढ़ की घटना हो, चाहे बांसवाड़ा की घटना हो, और आज नई जो कल जो जोधपुर में घटना हुई है कि मतलब समाज के अंदर विघटन पैदा कर सिर्फ अपने राजनीतिक लाभ के लिए कांग्रेस सरकार जिस प्रकार से हिंदू मुसलमान के अंदर बैर फैलाने का काम कर रही है और अपनी जिम्मेदारियों से दूर भाग रही है, उसी के निमित्त आज भारतीय जनता पार्टी अजमेर द्वारा भगवान शिव और भगवान विष्णु के संयुक्त अवतार माने जाने वाले भगवान परशुराम के जन्म उत्सव के उपलक्ष्य में अजमेर न्यायालय परिसर में स्थित न्यायेश्वर महादेव मंदिर में महाआरती का आयोजन किया गया। अजमेर के न्यायेश्वर महादेव मंदिर में अधिवक्ताओं द्वारा महाआरती का आयोजन किया गया। न्यायेश्वर भगवान शिव और भगवान विष्णु के संयुक्त अवतार माने जाने वाले भगवान परशुराम के जन्म उत्सव के उपलक्ष्य में अजमेर के न्यायालय परिसर में स्थित न्यायेश्वर महादेव मंदिर में प्रतिवर्ष अभिवक्ताओं द्वारा न्यायालयेश्वर महादेव मंदिर में परशुराम जन्मोत्सव के प्रोग्राम के तहत महाआरती का प्रोग्राम किया गया। समस्त अधिवक्ता गण ने मिलकर, उसके अलावा प्रसाद वितरण, ठंडाई वितरण का कार्यक्रम किया गया। समस्त अधिवक्ताओं को ठंडाई पिलाकर और प्रसाद देकर परशुराम जन्मोत्सव को हर्ष और उल्लास से मनाया गया और परिंदे और उसके पौधों का भी वितरण किया गया न्यायालयेश्वर महादेव में। यह हर वर्ष की बात है, इस वर्ष भी प्रोग्राम आयोजित किया गया। बोले परशुराम भगवान की। डॉक्टर राहुल भारद्वाज बबरू। पिस्तौल की नोक पर टैक्सी चालक को बंधक बनाकर मारपीट कर लूट की वारदात को अंजाम दिया गया। अजमेर शहर में लूट और अपराध के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। दिल्ली निवासी प्राइवेट टैक्सी चालक के साथ बंधक बनाकर लूट की वारदात को अंजाम दिया गया। 4 बदमाशों द्वारा पिस्तौल की नोक पर टैक्सी चालक के साथ मारपीट लूट की गई। मामले में टैक्सी चालक ने सिविल लाइन थाने में मुकदमा दर्ज करवाया। सवारी लाया अजमेर के लिए,
अजमेर में मैंने सवारी को छोड़ा। सवारी छोड़ने के बाद अपना बस स्टैंड के सामने सर्कल से मेरे साथ एक बंदा पहले बैठ गया स्टैंड से। उसने मेरे को सीधा पिस्टन दिखाया, फिर 3 बंदे और बैठ गए। उसके बाद मेरे को जयपुर हाईवे पे ले जाके। आप ये बताओ कहाँ रहते हो आप, क्या हुआ? मैं दिल्ली एयरपोर्ट से सवारी लेकर आया अजमेर के लिए। अजमेर सवारी छोड़ने के बाद ये अपना अम्बेडकर गोल चक्कर पे एक बंदा बैठा पिस्टन दिखा के, उसके बाद 3 बंदे और आ गए। गंज थाना क्षेत्र मजदूर ने फांसी लगाकर अपनी जीवन लीला समाप्त कर दी। अजमेर के गंज थाना क्षेत्र काजीपुरा गांव निवासी महेंद्र कुमार, जो कि मजदूरी करता था, अज्ञात कारणों के चलते उसने फांसी लगा ली। मौके पर परिजनों की मदद से पुलिस ने शव को चीर घर में रखवाया। गंज थाना पुलिस ने पोस्टमार्टम के बाद शव को परिजनों को सौंप दिया। मिली थी और क्या हुआ घटनाक्रम? काजीपुरा गांव से सूचना मिली थी कि सुबह के टाइम महेंद्र सिंह रावत है, उसने सुसाइड कर लिया, जिस पर मौके पर डीओ महेश कुमार और बलदेव कुमार जी मौके पहुंचे थे। कांग्रेस पार्टी की वर्तमान सरकार ने तुष्टीकरण की राजनीति के कारण प्रदेश में उत्पन्न हुई अशांति व बहुसंख्यक हो रहे अत्याचारों के संबंध में राज्यपाल के नाम जिला कलेक्टर को दिया ज्ञापन। जोधपुर शहर में 2 मई रात को जालोरी गेट चौराहे पर स्वतंत्रता सेना में बालूमद बीसा की प्रतिमा और उसके चारों ओर इस्लामी। आज हमने भारतीय जनता पार्टी के विभिन्न मंडलों के कार्यकर्ता राजस्थान सरकार की प्रबंध के खिलाफ, क्योंकि आपने देखा है कल जोधपुर के अंदर भी सांप्रदायिक दंगे हुए हैं। ये राजस्थान हिंदू सम्राट पृथ्वीराज चौहान की आराध्य देवी चामुंडा माता का 1168वां स्थापना दिवस धूमधाम से मनाया गया। 5.25 किलो का सूखा मेवा और कलाकंद का बनाया गया केक चामुंडा मां को समर्पित किया गया। हिंदू सम्राट पृथ्वीराज चौहान की आराध्य देवी चामुंडा माता का 1168वां स्थापना दिवस धूमधाम से मनाया गया। 5.25 किलो का सूखा मेवा और कलाकंद से बनाया गया केक चामुंडा मां को समर्पित किया गया। शाम 6:15 बजे आरती के बाद भंडारे का आयोजन हुआ। अजमेर सम्राट पृथ्वीराज की नगरी अजमेरू अरावली पर्वतमालाओं से घिरा बहुत ही खूबसूरत वादियों में सम्राट पृथ्वीराज की आराध्य देवी चामुंडा माता का 1168वां स्थापना दिवस बड़े ही धूमधाम से मनाया गया। जय माई की। आज चामुंडा माई जी के मंदिर का 1168वां स्थापना दिवस है। अक्षय तृतीया को इनकी स्थापना हुई थी और सुबह माता जी के यहाँ ड्राई फ्रूट और कलाकंद का केक काटा गया। शाम को खीर, पूरी, मटर पनीर की सब्जी भोग लगा के यात्रियों में वितरित की जाएगी। जय माई। नियमित खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल को भी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा, तब तक के लिए इजाजत।